हे गाइस व्हाट्स अप, कैसे हो? नए वीडियो में स्वागत है। और इस वीडियो में मेरे पास है बहुत सारे रियलिस्टिक पुलिस गन्स एंड इक्विपमेंट्स। वाओ! सो पहले मेरे हाथ में है एक स्मॉल शॉटगन। ये एक BB6mm शॉटगन है। वाओ! मेड इन बांग्लादेश। ब्यूटीफुल शॉटगन है। वाओ, ऑसम। एंड इसके बाद मेरे पास है एक ग्रेनेड। देखो कितना ब्यूटीफुल है ग्रेनेड। एंड इधर एक और ग्रेनेड है। 2 ग्रेनेड्स है। वाओ! और ये देखो एक वॉकी टॉकी, एक पुलिस स्पेशल वॉकी टॉकी। और इधर एक और वॉकी टॉकी है। 2 ब्यूटीफुल वॉकी टॉकीज है। वाओ! एंड देन गाइस देखो ये एक ट्रैफिक लाइट है। वाओ, दिखने में कितना रियल है। ब्यूटीफुल ट्रैफिक लाइट। वाओ! एंड यह एक बाइनोकुलर है, एक ब्यूटीफुल बाइनोकुलर। वाओ! अब देखो एक हैंडकफ जो ऐसे ओपन होता है। वाओ! और हाथ में ऐसे ये लॉक किया जाता है। वाओ! ब्यूटीफुल हैंडकफ, पुलिस वाला हैंडकफ। और इधर है एक पुलिस बैच। वाह! इधर देखो एक स्पेशल फोर्स पुलिस टॉर्च, टॉर्च लाइट। एंड इधर कुछ बुलेट्स है, पुलिस बुलेट्स है इधर। एंड फाइनली इधर देखो एक गन है, असॉल्ट राइफल, पुलिस एक्जिमेट असॉल्ट राइफल। वाह! तो गाइस वीडियो कैसा लगा बताना, जरूर बताना कमेंट में। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय।